सारे बाहर कुछ हमने कुछ बोले और काफी सारे हमारे खिलाफ बोले गए आज के बाद एयरफोर्स के नाम साल गुजारेंगे इस स्केड्यूल में साल और रूटीन तकरीबन वही होगी 4:30 बजे आपने उठना है नमाज पढ़नी है शेव करना है पीटी करनी है वापस आना है फिर से अपने ड्रेस ब्लूज पहनने हैं ऑफ कोर्स शावर वावर करके और फिर आपकी जो मिशंस हैं वो डिफरेंट होती हैं अलग किस्म की ब्रांचेस अलग किस्म के कैडेट्स अलग किस्म की इंस्पिरेशंस अलग किस्म के गोल्स बट एक विजन टू बी अमंग द मोस्ट रिस्पेक्टेड एयर फोर्सेज इन द वर्ल्ड अब मुझे तो भूख लगी है इन्हें भी लगी होगी मॉर्निंग बॉयज क्या हाल हैं कैसे हैं टाइम पे उठे हो रियली डिले होता है तो क्या होता है किस में उठने में फिर भागम भाग रनिंग फॉर द नेक्स्ट थिंग इफ आई वुड ये स्टैंडर्ड है दिस इज स्टैंडर्ड हां दिस इज स्टैंडर्ड अंडा पराठा और ये रोज वैसा ही होता है या चेंज होता है Keeps on changing. Change hota hai. So breakfast is served at 0600. 0600. Which is now. Which is now. ठीक है. तो अभी you three are wearing these coveralls. हाँ? ऐसा ही है. Why are they wearing the blues? We have to go to the flying wing. And they have to go to their respective colleges. So the flying wing cadets they wear the coveralls. Okay. And the rest of them they wear the blues. But आप तीनों के जो वो है टेप्स हैं तीनों के अलग हैं स्टार्टिंग फ्रॉम आउटसाइड दिस इज नंबर वन स्कॉन कलर इज ब्लू देन वी हैव टू स्कॉन व्हिच इज रेड थ्री स्कॉन ग्रीन एंड फोर स्कॉन येलो नाउ दीज
all four are divided into two wings. Roger. This is wing under officer of the two SCONs which are inside. There is another one who is from the engineering branch. He is the wing under officer of the two SCONs which are right now outside. And out of these two, this gentleman right here, he is the squadron under officer of this SCON, the red one. Number two SCON. Acha, I can't finish my breakfast because we're all late and I'm making you late. Sir. So what are you boys doing now? Sir, we have to go out, take our bags and we have to move to the flying wing. Flying wing. Sir. Ask you mission who are. Yes, sir. You know what you're flying today? Sir. Can I accompany you? Yes, sir. Sure, sir. Chale. So, question. Sir. Yeah. Is this allowed here? No way. No way? No way. No way? No, carry so how many years with no phones? 3 years. Are you serious? Yes. How do you do it? 3 years with no phone, no electronic gadgets. How do you do it? But music is there. Is she joining us? Sir. Morning. This way, sir. To idle, lower nose, apply brakes, maintain direction, 235 aborting, 235 aborting, I'll clear end of runway and switch off. 5% Now, the briefing. Haji, good morning. Sir. Done with your briefing? Salim. Ujaha Sam. Yeah. What is that? You have instructor? Sir. Haji, done? Yes. And you have instructor? Yes. What happens now? So we now move on to the aircraft for the mission. How is he as a student? He's brilliant, mashallah. He's probably one of the best, among the best three. You think so? Yes, he's doing very good. And how's he doing? He's good. He's all right? He's good? No, he's good. He's good? He's working and he's a good flyer. Interesting, interesting. All right, so what happens now? We'll be going for a low-level mission. It is his first low-level orientation mission. So I've already briefed him. So what are the low-level hazards, etc. And now we'll be stepping towards the aircraft. He'll be doing a pre-flight inspection. We'll be booking out the aircraft and proceeding forward. What's his mission? He's going for navigation mission. And basically, this is the orientation mission. I'll be clearing him for solo for next mission. So he has to show me the destinations on which he'll be going on solo. Chale. Yeah. Chale. Chale. So do you switch instructors or do you have the same instructor? We generally have the same instructors for a normal mission, but for a check mission, that is the test of how good we are doing in a particular phase, we have another instructor. Ye aapka bhi test ho raha hai? Ye hamara bhi test hai ki hum isko sahi sikha rahe hain ya nahi. Interesting. Road pe rule hai ki when there's incoming traffic, you don't cross this red line. Ye wali red line? Sir. So incoming traffic, do not cross. Ye wing clearance ke liye hai. Aam school college mein busein aati hain. ऐसा ही है ठीक है. This is book out slip. We get it signed from the guy over here and we show it to the crew chief who is with the aircraft. So we ticket कटाते हैं हम. It's just sort of just like that. ठीक है. Now you're shooting up? Sir. Yes. Why? So that is in case of any emergency, we have to eject out of the aircraft. So we have to have the parachute with us.
Got it. And designated helmets? Designated helmets, according to the site. Everyone has a helmet and a parachute division. How heavy is it? So you can try one. 18 kgs. Can I try one? Sure, sir. Huh? Cool to nahi jayega. I knew it, sir. It's 18 kgs. Aajo. So this is your school bag? So to say. More or less. It's heavy, man. So there is oxygen and radio, two kind of connections that we have in the helmet. And this is for the reception. So you see this earpiece on both sides. And this inside the mask, this is your mic in which you... Achha, mic mask ke andar hai? Yes, sir. Interesting. So the first time you did this, were you excited? Or are you excited every time? I was sort of more of like excited plus terrified. Because this is a very unfamiliar kind of an equipment. So first time you said you don't know what you're doing. This is where we see where the aircraft is parked. Acha. It's in first row. That is right in front of us. Right. Okay. मोटिवेशन जो है ना वो की है 17-18 साल की उम्र में आप आते हैं आपकी फिजिकल ट्रेनिंग होती है खाली मिलिट्री ट्रेनिंग नहीं होती आपको फिर प्रोफेशनल ब्रांचेस में डाल दिया जाता है पायलट्स का ऑफ कोर्स अपना एक वो है बिल्कुल स्ट्रीम है एयर डिफेंस की अपनी स्ट्रीम है उधर जाएंगे इंजीनियर्स का अपनी स्किल्स हैं आपको वो जो फिजिकल फिटनेस आपने जो दोनों ने सुबह आपने देखी है कि जो फौजी ट्रेनिंग है वो ठीक है उसे डंगर ट्रेनिंग भी कहते हैं वो ठीक है मगर पीएफ एकेडमी बाकी एकेडमी से इसलिए डिफरेंट है कि इट इज़ दी ओनली वन जो आपको प्रोफेशनली भी जो डिफरेंट स्किल सेट्स हैं आपके उन्हें डिवेलप करता है दैट्स अ लॉट ऑफ वर्क ये दूसरी सर्विसेज से इसलिए डिफरेंट है कि जैसे जब फौज मूव करती है जैसे फौज मूव करती है तो वो फॉर्मेशन में मूव करती है मगर जब एयरफोर्स मूव करती है तो एक बंदा जाता है बाकी पीछे होते हैं वन गाय हैज़ टू गो एंड डू द वर्क एक जहाज एक बंदा फौज की तो पूरी यूनिट पहले कंपनी उससे पहले पल्टन यूनिट डिव कोर जो भी है पूरे बड़े बड़े फॉर्मेशन ब्रिगेडें यूज होती हैं बट दीज गाइज स्ट्रेसफुल जॉब बिकॉज 17-18 साल की उम्र से You are on your own. एक मैस अप हुआ गए तीन साल की मेहनत अकेडमी में गॉन एंड जो पायलट्स के स्टैंडर्ड इसलिए हैं क्योंकि आपके वसाइल कम हैं सो यू हैव टू डू मोर विद लेस इसलिए पी एफ ट्रेनिंग पे अभी ये T-37s में गए हैं लड़के या अब इस पे काराकोरम 8 पे आएंगे इस पे भी अगर आखिरी दिन के आखिरी घंटे में फेल हो गए तो तीन साल की मेहनत ज़ाया किसी और ब्रांच में जाएंगे That's how stressful the training is. But academy ki aur jo pehlu hain wo kya hain udhar chalta hu but hats off to these guys so young so confident so skillful zabardast maza aa gaya aaj mujhe Assalamualaikum sir. Waalaikum assalam. How are you? कैसे सर ठीक हैं खैरियत से How are you? Very well and you? Good morning. I hope I'm not disrupting you. Not at all, but it's a pleasure to meet you. It's a pleasure to be here, sir. Thank you very much. Good morning, Nadeem Sabir. Welcome to PF Academy. Sir, thank you. Please have a seat. Thank you, sir. Thank you. Spick and span. Okay. Air Force style, हैं? Okay. बड़ा साफ आपका डेस्क माशाल्लाह से Excellent morning in the academy, sir. Thank you.
You're most welcome. मैं काफी सारी academies गया हुआ हूँ, बल्कि सब पे गया हुआ हूँ actually. But there's a certain confidence जो एक 20-21 साल के जो cadet में होता है, जो मैंने बाकी academies में नहीं देखा. Ethos क्या है academy का? Ethic क्या है academy का? You see the PF जो pilot बन रहा हो, कुछ भी बन रहा हो, he has a certain cutting edge. क्या है? Secret क्या है? पाकिस्तान एयर फोर्स एकेडमी इट इज़ लिविंग अप टू इट्स ट्रेडिशंस और हमने बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना होता है. तो जो इथोस बेसिकली हैं और हम जो प्रोफेस करते हैं और जो ऑनर कोड भी है यहाँ पे हमारा और जो ज़ाब्ता अखलाक बताते हैं कैडेट्स को, वो बड़ा सिंपल है बट इट इज़ होलसम. नंबर वन इज़ इंटेग्रिटी. हमेशा सच बोलेंगे, चीटिंग नहीं करेंगे, चोरी नहीं करेंगे. इट इज़ नॉट सिनोनिमस टू किसी की चीज़ उठाना, बट चोरी करना किसी के आइडियाज़ या हैव योर ओन थिंकिंग और उसी पे रहेंगे और किसी को करते हुए देखेंगे तो उसको छोड़ेंगे भी नहीं, उसको नहीं करने देंगे. ये मेन एथिक्स हम सिखाते हैं विच इज़ अ होलसम थिंग. और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपने खुद कहा है कि यू सी अ डिफरेंस, That is the thing which makes difference between others. Sir, moving on. I've been around with some of your boys, yes. A couple of your girls. Yes. Seen them in the morning, very confident, interesting. Yes. मगर overall एक बात बताएं, जो आप जब इधर parade करते थे, yes. Versus अब जो लड़के हैं, yes. फर्क आया है? किस किस्म का लड़का या लड़की आप अब इंडक्ट करते हैं, उसका उसकी क्या कैपेसिटी है, उसकी उसकी उसके डीएनए में क्या होना चाहिए दैट ही और शी कैन मेक इट टू रिसालपुर? द ह्यूमन रिसोर्स इन द यस्टर ईयर्स और अब की जो है, देयर इज अ मार्क डिफरेंस नाउ. कैसे? ऐसे कि इट इज द एज हैज चेंज, टेक्नोलॉजी सेवी है और नए बच्चे जो आ रहे हैं हमारे पास, दे आर so well informed as compared to us. Hmm. So this is the major difference. अच्छा, कहते हैं अब एक वो है, एयर फोर्स सबसे छोटी फोर्स है. Yes. और उसमें भी जो जो है आपका हायरार्की, उसमें भी इट्स आर्मी नेवी एयर फोर्स. Yes. होता था अंग्रेजों के जमाने, yes. में नेवी आर्मी एयर फोर्स, अयूब खान के जमाने में आर्मी नेवी एयर फोर्स. Yes. एक तो सबसे नीचे आती है, yes. और फिर छोटी भी है. मगर आजकल के दौर में वी ऑल नो एयर पावर, एयर सुपीरियोरिटी एस्टैब्लिश करना की है, वरना, yes. कोई गेम ही नहीं है. yes. ना आपके बैरी जहाज चलेंगे, सब्स चलेंगी, yes. ना आपकी फॉर्मेशंस, मिलिट्री फॉर्मेशन, आर्मी फॉर्मेशंस ऑन द ग्राउंड मूव होंगी. बट दिस इज नॉट अ डॉक्ट्रिनल इंटरव्यू. मुझे ये बताएं कि सबसे छोटी जो आपकी फोर्स है, इट्स एन एक्सपेंसिव फोर्स टू मेंटेन, बट व्हाट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू अंडरस्टैंड एंड आई एम हियर टू फाइंड आउट, इसके आप लोगों का जो मोर बैंग फॉर योर बक होता है वो क्या होता है? बिकॉज रिसोर्सेस कम है, yes. नफरी कम है, yes. लड़के कम है, yes. काम सबसे ज्यादा है, इन अ वे. हाउ डू यू मैनेज दैट? ये क्या है, सीक्रेट क्या है? वेरी सिंपल आंसर, आवर क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग. इट हैज बीन एंड इट विल बी द हॉलमार्क ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स, वेदर इट इज ऑन ग्राउंड, इट इज इन एयर, आवर क्वालिटी ट्रेनिंग. और इसी यही वजह है कि जितनी हमारी जंगें हुई और आज भी हम आउट नंबर्ड हैं. वी हैव फॉट आउट नंबर 1:3 की रेशो से, बट अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान हैज़ कम आउट, पाकिस्तान एयरफोर्स हैज़ कम आउट विक्टोरियस एवरी टाइम. हिस्ट्री प्रूव करती है, चाहे वो इंडो पाक वॉर्स थी, चाहे अफगान वॉर थी, एंड सब्सिक्वेंटली काउंटर टेररिज्म में. वाइस मार्शल, थैंक यू. एंड अब मैं आपकी परेड देखना चाह रहा हूँ. ओह, यू आर मोस्ट वेलकम. इजाजत है. एब्सोल्युटली. It's so inspiring, by the way, to meet these guys. ये जो important चीज़ है ना, to know, जो फ़र्क है इस force में और बाकी forces में. Yes, they all work hard. सब ने शहादतें दी हैं, सब ने मेहनत की है, करते हैं. They're all indispensable. मगर ये वाहिद force है जिसमें जो अफसर है ना, वो लड़ता है. बाकी में other ranks हैं, सिपाही, JCOs, NCOs वगैरह, नाइक शाइक, दिस दैट. बट ये वाहिद फोर्स है, ये वाहिद फोर्स है और इधर से निकलता है अफसर. ये वाहिद फोर्स है जिसमें सिर्फ और सिर्फ अफसर लड़ता है, रेडार, एयर डिफेंस और फाइटर पे ओनली द अफसर. इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग. नाउ
द मेकिंग ऑफ एन ऑफिसर कंटिन्यूज. अफसर कैसे बनते हैं? वेलकम टू हमजा फ्लाइट. ये फ्लाइट ही है जो फॉर्मेशन में चलती है. प्रिस्टीन सोफिस्टिकेटेड कोऑर्डिनेशन. एक पूरा सेमेस्टर लगता है. ये सेकंड सेमेस्टर के लड़के हैं. एक पूरा सेमेस्टर लगता है इस ड्रिल को परफेक्ट करने में. अभी सेमेस्टर खत्म नहीं हुआ, बट दिस इज एज इम्पोर्टेंट एज एनीथिंग एल्स. आपकी जो कॉग्निटिव स्किल्स हैं जो आप पढ़ते हैं, दोज आर एज इम्पोर्टेंट एज योर मोटर स्किल्स. ये खाली कमांडो बनने के लिए नहीं है. इधर से ये स्पेशल फोर्सेस में यस जाएंगे, इधर से पायलट बनेंगे, इधर से इंजीनियरिंग करेंगे, इधर से रेडार ऑपरेटर्स बनेंगे. देयर इज अ लॉट गोइंग ऑन हियर. मगर अगेन ये वो है फोर्स जिसमें हर अफसर लड़ता है. पूछते हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, क्या हाल है, कैसे हैं, गर्मी तो नहीं लग रही? नो सर. इंटरेस्टिंग. अच्छा पायलट्स कौन है भाई इधर, रेज योर हैंड्स. पायलट्स, ऑल राइट ऑल राइट. इंजीनियर्स कौन है? इंजीनियर्स. एयर डिफेंस, इंटरेस्टिंग. ओके नाउ टेल मी, ये क्या कर रहे हो गर्मी में? हमजा फ्लाइट सर. हमजा फ्लाइट क्या होती है? इट्स अ ड्रिल मूवमेंट वी डू विदाउट एनी कमांड. Why do you do the drill movement? Why is it an important part of your training? So it is the basic quality of a cadet. Why so? Why is it required for a cadet to do Hamza flight? So it is the identity of a cadet. It is done in the remembrance of Hazrat Amir Hamza. Why and how do you train for it? How do you train for it? So for the host ministers, a batch of 48 cadets is prepared for this. And we have to go through the training daily 2 hours, sir. So pura semester ye training karoge. पढ़ाई कब करोगे? कब करोगे पढ़ाई? At the remaining time, sir. कितना अगर इसमें 2 घंटे लगते हैं तो बाकी दिन में क्या होता है? College, sir. College, sir. So, if you flunk this, what happens? Do you get kicked out? What happens then? आगे क्या होता है? क्या होता है आगे? हमजा? So when we do not do this properly, we are kicked out from this flight, sir. And you don't want to get kicked out of this flight, do you? No, sir! Interesting. It's amazing. It's amazing. The ethic, the ethos, the drive. Is what kya degrees hongi? Mera haal hai 35-40 to hoga. We're touching a lot of heat right now. Aur aaj ye sham ko bhi karoge? Yes, sir! Aur karte rahoge? Yes, sir! Well, good luck. Hamza flight. It's the Pakistan Air Force. Adil, sir, कौन से जहाज हैं? सर, दीज आर द प्लेन्स ऑफ द पाकिस्तान एयर फोर्स व्हिच वर यूज्ड इन पास्ट हिस्ट्री सर. ये सब पुराने जो यूज किए हैं? यस सर, दीज आर नॉट लॉन्ग नो लॉन्गर यूज्ड इन द पाकिस्तान एयर फोर्स नाउ. दे आर ग्राउंडेड बेसिकली. तो डीकमीशन हो गए. यस सर. तो इन सब की सर्विस हिस्ट्री पता है कि नहीं पता? यस सर. ये वाला कौन सा? सर, दिस इज द हार्वर्ड एयरक्राफ्ट बेसिकली. यस सर. This was the first aircraft in Pakistan history which was used for the training, and this type of aircraft is the first aircraft which has the cylindrical formation of engine. Why are we on bicycles? Sir, the final term is basically allowed to use the bicycles because we have to travel from far distances from one lab to another. Badi academy. Yes. To ye between classes karte ho? Yes sir. To shuttle? Yes sir. Gaadi nahi allowed? No sir. It phone? Will be allowed in... No sir, not the phone allowed. Phone allowed? No sir. So, how do you talk to your parents? Sir, we have phone booths in our blocks. We use those phone booths to contact our parents. Right. And what about friends? No chat, no messenger? No sir. So what's CAE? Sir, this is the College of Aeronautical Engineering. And the basic purpose
purpose of it is to learn about the basic structure of the aircraft. And I can show you some of my friends inside if you want, sir. You have friends? Yes, sir. Inside? Yes, sir. Are they studying? Yes, sir. Disturb to nahi karenge? No, sir. Chal. बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि एयर फोर्स में इंजीनियर्स होते हैं. इंजीनियर्स क्या करते हैं एयर फोर्स में? इंजीनियरिंग वालों का काम सर बेसिकली मेंटेनेंस का होता है, जहाज की मेंटेनेंस और उसकी देखभाल करना. जीडीपी जब वो जहाज अपने स्टार्ट करने से पहले एक एक चीज एक एक चेक के जहाज उड़ सकता है नहीं उड़ सकता. उस चीज का काम इंजीनियर्स का काम होता है. अगर कोई खराबी आ गई वो भी इंजीनियरिंग का काम होता है कि वो ठीक करें और जल्द से जल्द उस जहाज को फिर फराम करें. तो यू गाइस आर द essentially the backbone of ops. Yes, sir. Sir, here ours. We have? Yeah. Acha, okay. So this is it, huh? Sir. Sir, that is the aerospace engineering building. Okay. For where we study the theory. That is the HNS, where we study the basics of Pakistan Air Force. Okay. And that is the wind tunnel testing lab. The whole building. Sir, now I will show you my class, sir. Aajo. कितनी लैब्स हैं सर? अराउंड 5 सर. ओह वाओ, व्हाट्स दिस सर? दिस इज द मिराज एयरक्राफ्ट. नो इट्स नॉट, इट्स अ मिराज एयरक्राफ्ट इनसाइड अ लैब. यस सर. ठीक है सर. दिस इज एविएशन कैट सर्जेंट अब्दुल्ला, बेसिकली ही इज स्टडीइंग द विंग ऑफ द अब्दुल्ला. क्या टेल ऑफ द एयरक्राफ्ट? कैसा? ठीक है. यस. की क्या कर रहा है? टेल है ना? नो, दिस इज नॉट बेसिकली अ टेल, इट्स अ वर्टिकल फिन. इट्स अ वर्टिकल फिन. तो ये क्या, व्हाट आर यू स्टडीइंग अबाउट द वर्टिकल फिन? क्या पढ़ रहे हो? इसके बारे में इतना ही है कि दिस इज़ मेड ऑफ एलुमिनियम अलॉय, एलुमिनियम अलॉय से बने 70-75, ताकि इसका वजन हल्का रखा जाए. तो ये पूरा जो जहाज है ये आपके लिए इस वक्त एयर फोर्स ने अंदर खड़ा किया हुआ है कि आप पढ़ सके. तो पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे? पक्की गाल है, ये पढ़ते हैं? पढ़ता है सर. हाँ, इज ही ब्राइट? यस सर. सही आदमी है? थोड़ा सही आदमी, शरारती लग रहा है. नहीं सर, सार्जेंट है ये. अच्छा, इसका मतलब सही है? यस सर. आप क्यों? सर, आई एम द स्क्वाड्रन ऑफिसर. उसका मतलब आप ही सही हो सर. ठीक है. और ये कौन है? ये तो फौज नज़र आ रही है सर. ये बागामी, क्या हाल है? कैसे हो सर? ठीक ठाक. ईएमई का लगाया हुआ है? इंजीनियर हो? जी, इंजीनियर के हैं. पाक आर्मी इधर क्या कह रही है भाई? बेसिकली आर्मी की जो एक एविएशन कोर है प्रॉपर, उसके लिए उनका रिक्वायरमेंट होती है इंजीनियर्स की फॉर द मेंटेनेंस एंड फॉर द एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर्स एंड C-130 विंग्स एयरक्राफ्ट ऑफ द आर्मी. उसके लिए उनको इंजीनियर्स की जरूरत होती है, जिसके लिए फिर हमारे पास ये दिस इज द सोल. तो आपके हेलीज तो हैं, आपके पुमास हैं, एलुएट्स हैं, MiG-17s हैं, कोबराज हैं. तो आप What are you telling me? कि आप इधर से सीखते हो? Yes, हम यहाँ से, ये this is the institution that comes under the military services. यहाँ से हम लोग इंजीनियरिंग करते हैं एरोस्पेस में भी और एवियोनिक्स में भी. तो PF ठीक पढ़ाती है? बहुत अच्छा. पक्की गाल है? Yes. और आर्मी ठीक बिहेव करता है या ये भी शरारती है? आर्मी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, इसलिए आर्मी. आर्मी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है? Yes. ये शरारती है? सही आदमी है? सही आदमी है. अच्छा, तो ये करके आप अपने किधर जाओगे? आर्मी आर्मी एविएशन यूनिट जाओगे? आर्मी एविएशन यूनिट्स में जाएंगे, वहाँ पे ऐसे इंजीनियर्स और फ्लाइट इंजीनियर्स काम कर रहे हैं. राइट राइट. इंटरेस्टिंग टू सी अ सोल्जर नियर इजेक्शन सीट. गुड टू नो. जी, नेवी. हेलो, नेवी भी है इधर? यस सर. ये तो सही नहीं हो गया, नेवी है. नहीं सर, ये भी यहाँ पे बेसिक नॉलेज और ये सारी चीज़ें पढ़ के. कैसा? ठीक है. नेवी इधर क्या कर रही है? सर, एक्चुअली नेवी की जो है वो एविएशन ब्रांच है. तो उसके लिए उन्हें इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट होती है. राइट. इंजीनियर्स नेवल एविएशन है, बिल्कुल है. सर, तो वहाँ पे उनके पास फिक्स्ड विंग और रोटरी विंग एयरक्राफ्ट्स हैं. अब तुम लोगों के सी किंग्स हैं ना, तुम लोगों के सेस्नास हैं, C-109 है सर, P-3s हैं, वेल होते थे है ना, एलिवेटर. तो अब आप उन्हें जाके मेंटेन करेंगे इंशाल्लाह. तो जैसे वो ही इज गोइंग टू गो टू आर्मी एविएशन, यू आर गोइंग टू गो टू नेवी एविएशन. यस सर, इंशाल्लाह. तो नेवी से ज्यादा स्ट्रिक्ट है पीएफ या नहीं? सर, पढ़ाई के मामले में ज्यादा स्ट्रिक्ट है. पीएफ क्यों अभी इतनी स्ट्रिक्ट? सर, डिसिप्लिन, आवर मेन फोकस इज द डिसिप्लिन. इज दैट राइट? यस सर. तो ये यू आर गोइंग टू मेक अ फ्लाई बॉय आउट ऑफ हिम? यस सर. एंड हु इज दिस यंग लेडी? हेलो, अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल है आप? कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? क्या नाम है आपका? मेरा नाम है विशुंगे. अच्छा, ग्रेट. आप क्या कर रही हैं इधर? जैसे कि किसी भी कंट्री के लिए वुमेन एम्पावरमेंट बहुत जरूरी है, तो पाकिस्तान एयरफोर्स भी इस बारे में बहुत स्टैंड किया. वी हैव लेडी ऑफिसर्स इन डिफरेंट ब्रांचेस, इंजीनियरिंग ब्रांच, फ्लाइंग ब्रांच, राइट ब्रांच,
they have guns. Right, but I heard that GDP mein toh, there are women. But I didn't know ki engineering branches may be women. They are women. Really? How many lady cadets are there in engineering? They are two in number for engineering course. Each course we have two in number. Okay, and how many courses do you have? Till now we have 86, all the same courses with the main course. So total ladies kitni hai is waqt engineering branch mein? In the driver almost 15 to 20. Wow! Aur total ladke kitne hai? Around 100. Achha, so 15 you said? 15 all the courses, starting from the final to the senior most. Theek hai. That's not a bad ratio for a Sir. Start. Kab se khawateen induct hui hai? For last 20 to 30 courses. Theek hai. And is it good to work side by side with men? Is it empowering? Maza aa raha hai? Padhai ho rahi hai. So ab potentially aap dono, halanki gender difference hai, but aap dono inshallah jo graduate karenge, you're going to be getting the same ranks. Sir. Aisa hi hai. Aur jo rank hai wo leke aap afsari karke ab aap log jayenge apne basis pe. Sir. Aur jo bhi aapki hangers hai, workshops hai, maintenance hai, you're going to run those. That's very interesting. Sir. Huh? Are you comfortable working next side by side with a woman? Yes, sir, I'm comfortable. Good. And are you comfortable? Very comfortable. But I'm not comfortable with this aircraft. Isko ye to nahi chalne wala. Ye to sir sirf show piece hai sir. Study ke liye rakha gaya isko chalane ke liye hame batana ke initial base. To uske nahi to uske iski shape kyun banayi hui hai? Iski shape isliye banayi hai ki hame pata chale kahan pe kaun sa structure hai, uski kya hai, wo kitna stress le sakta hai. Different structures hote hain, uski different capability hoti hai. Wo batane ke liye har ek alada kiya hua taaki wo bata sake main initial basis pe ki ye cheeze hoti hain, aapne ye karna hai. Thank you Kurtulan. Thank you Adil. What a wonderful afternoon. Thank you. That's it. The engineers, khali GDPs nahi hai idhar, aur bhi game hota hai. There's women, there's men, there's naval officers, sailors, there's Pak Army soldiers, and of course, more than anything, jo different components hain, wo ab mujhe nahi pata tha ki itna attention dete hain, mujhe khud nahi pata tha ki actually Risalpur mein do colleges hain. Ek to hai aapki flying academy hai, bilkul hai, world famous jo hai. Magar I did not know personally, jo engineers, of course, the crux hai, jo actually us jahaz ko jo chalate hain, khali udate nahi hain, so maintain karte hain, saalon maintain karte hain, especially because hamare bahut sare jaise Mirage hai, bahut purane aircraft hain hamare, we have to do more with less, kam wasail ke saath hame zyada karna padta hai, jo aapka enemy hai uska bhi jo ratio hai 3:1 hai, to kam cheezon ke saath, kam wasail ke saath jab aap zyada chalate hain, aapki service, aapki maintenance has to be excellence. तो खाली पायलटों से नहीं बनती रिसालपुर में एयरफोर्स, इनसे भी बनती है, इनसे भी बनती है। We'll be right back.
सिर्फ राशिद मनास को ऑनर नहीं किया गया, साथ साथ जितने भी शोहदा हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के अब तक 65 से लेकर वॉर ऑन टेरर के जो लेटेस्ट जो आपके शहीद हुए हैं उन सबको इधर ऑनर किया गया। मगर सिर्फ आपकी शहादत को ऑनर नहीं किया गया, आप हैं कौन उसको भी ऑनर किया गया है। इधर क्रिश्चियन ऑफिसर्स के नाम हैं, एम मिडलकोट उनका पूरा एसजे विद बार उनका पूरा जो ऑनर है वो लिखा है। खाली राशिद मनास या सरफराज रफीकी या असलम कुरेशी ये इनके नाम नहीं है, ये समद अली चंगेजी, ये हकीम एच जेफरी, क्रिश्चियन ऑफिसर्स, हज़ारा ऑफिसर्स, शिया ऑफिसर्स, सुनी ऑफिसर्स एंड नॉट जस्ट पायलट्स, कॉर्पोरल टैक्स, सीनियर टैक्स, कुक्स, स्टेनोज, एक माली तक का नाम इधर उन्हीं फेमस एयर वॉरियर्स के साथ लिखा हुआ है। दैट्स द प्रेमिस ऑफ द एयरफोर्स। मैंने तमाम जो आपकी सर्विसेज हैं उनके साथ काम किया है, एक्सटेंसिवली किया है, बट द एयरफोर्स स्टैंड्स आउट इन इट्स सर्च फॉर एक्सलेंस। इसमें कोई शक नहीं है कि एयरफोर्स के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो अफोर्ड ही नहीं हो सकता, ना मुल्क कर सकता है अफोर्ड, ना एयरफोर्स कर सकती है अफोर्ड के जो स्टैंडर्ड्स हैं आपके वो गिरें। सबसे छोटी फोर्स, सबसे कम मैन पावर वाली आजकल की इन्वायरमेंट में, खाली पाकिस्तान एयरफोर्स नहीं दुनिया की कोई भी एयरफोर्स आजकल की इन्वायरमेंट में की है। एयर सुपीरियॉरिटी जब तक आपने इस्टेब्लिश नहीं की, आप जितने भी टैंक रख लें, जितने भी सबमरीन्स रख लें, यू आर गॉन फॉर सिक्स, बट दीज गाइज मेक श्योर यू आर ऑलवेज वॉचिंग योर सिक्स राइट फ्रॉम द एकेडमी, जिधर आप 18 साल की उम्र में दाखिल होते हैं, टेल यू एम्ब्रेस शहादत, दीज गाइज मेक श्योर यू आर ऑन टॉप ऑफ योर गेम। यह ब्यूटी एयरफोर्स की, पाकिस्तान जिंदाबाद।